अल्मी मजलिस जलिस खत्म नहतम होने वाले तमाम प्रोग्राम देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करें अजीब बात यह है जब तिरपन की तहरीक चली पहला गवर्नर और जनरल गुला मोहम्मद था नाम का तो मुसलमान था मगर कादियान के मुकम्मल सपोर्ट कर रहा था नौजवानों का सीना उसने छली किया उसे भी मौत आई वो मरा उसने कहा था कि मेरे जिसम को मक्का में ले जाना कराची के गोरा कब्रिस्तान को उसके अंदर अमानतन इस गवर्नर और जनरल की लाश को अमानतन दफन किया गया जब कुछ दिनों के बाद इसकी कबर को खोला गया तो एक सांप बैठा हुआ था इसके कफन पुलिस वालों ने फायर लगाया गैस छोड़ा उस पर कोई असर नहीं हुआ था उन्होंने कहा कि इस जर्नल की कबर को बंद कर दो थोड़ी देर के बाद खोलेंगे दो घंटे के बाद फिर कबर को खोला गया उसी तरह वो नाग बैठा हुआ था उन्होंने कहा कि इस मलिक मोहम्मद गवर्नर की कबर को बंद कर दिया जाए उसे मक्का जाना तो बहुत आदमी की बात इस जर्नल को मुसलमानों के कब्रिस्तान में भी जगह नसीब नहीं हुई आज भी कराची के गोरा कब्रिस्तान जो ईसाइयों का कब्रिस्तान उधर पड़ा हुआ है इसलिए के कादियानियों का इसने तारुक किया उनके साथ चला और मुसलमानों के नौजवानों का सीना गोलियों से छल्ली किया था और लाहौर के मोची दरवाजा पर अमीर शरीय शाह बुखारी मरकदा जब बयान कर रहे थे फरमाया कि आप की, की पर राजपाल ने मेरे पैगम्बर की गुस्साखी की है और इमाम से पूछा गया था जिस जमीन पर मेरे पैगम्बर की गुस्साखी हो जाए क्या करना चाहिए इमाम मालिक ने फरमाया था मुसलमान को उस जमीन पर रहने का हक नहीं है या वो भौखने वाली जुबान न रहे या वो सोने वाले रहे मालिक ये जुमले लाहौर की सरजमीन मोची दरवाजा लाखों का मजमा था अमीर शरीयत ने दोहराए थे आपके लाहौर की सरजमीन पर राजपाल ने मेरे पैगंबर की गुस्ताखी की है कोई है जो मेरे पैगंबर का बदला ले देखो देखो आयशा आ चुकी है फातिमा आ चुकी है फातिमा बिंते मोहम्मद आ चुकी है अपने बाप का केस लेकर आ चुकी है आयशा अपने शोहर का केस लेकर आ चुकी है वहां से गुजर रहा था गाजी मुद्दीन जो स्कूल का स्टूडेंट कौन जानता था राजपाल को कत्ल किया गिरफ्तारी दे दी मियाँ वाली जेल में चला गया, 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 गया। आपके पाकिस्तान के वानी आजम मोहम्मद अली जना भी गए थे भे भे शायरे मशरक डॉक्टर अलामा मोहम्मद इकबाल भी गए थे।, थे मौलाना जफर भी गए थे भे और कहा था इतना कह दो मैंने जुनून की हालत में किया शायर खतीब अपनी बात करते हैं ये फकीर अपना जुमला कहता है गाजी ने से कहा था कहते मोहतरम शायरे मशरक जफर अहमद उस्मानी जब उसने जुनून की हालत में मेरे पैगम्बर की गुस्ताखी नहीं की तो मैंने भी जुनून की हालत में कत्ल नहीं किया जब उसने अपनी होश के अंदर मेरे नबी की इज्जत के साथ खेला है तो इल्मीन भी अपनी होश के साथ उसको जहन में वासिल करके आया है फिर इसकी फिर सजाए मौत होती है फिर आपके लाहौर के वजीर खान मस्जिद में इस मरदे कलंदर का जनाजा होता है